कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल मोनू कुमार कुडाना। आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज आज फिर हम करने जा रहे हैं Honor 9N 4GB 64GB मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग। आओ, ये है हमारा बॉक्स और आओ करें इस मोबाइल की अनबॉक्सिंग। दोस्तों, ये है हमारा बॉक्स और ये मुझे आज ही डिलीवर्ड हुआ है। इस मोबाइल का प्राइस है 10,999 रुपये। दोस्तों, ये COD का था। आओ करते हैं हम बॉक्स को ओपन। और दोस्तों, ये हमारा बॉक्स हो गया है ओपन। ये है हमारा मेन डिवाइस का बॉक्स और आओ इसमें देखते हैं। ये है इनवॉइस बिल, इसको रखते हैं हम साइड में और आओ करते हैं हम मैन बॉक्स को ओपन। दोस्तों, ये है हमारा मैन बॉक्स। आओ देखते हैं इस मोबाइल के फीचर्स। इस मोबाइल में Honor नॉच फुल व्यू डिस्प्ले है, 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है और 2.5D कवर ग्लास है, फास्ट फेस अनलॉक है और इसमें और भी फीचर्स दिए हुए हैं। यहाँ पर ऑक्टा कोर CPU प्रोसेसर है, 4GB रैम एंड 64GB रोम है। एंड्रॉयड OS 8 विद EMUI 8.0 का वर्जन है। 14.8 सेंटीमीटर फुल HD डिस्प्ले है। 13 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल रियर कैमरा है। फ्रंट 16 मेगापिक्सल है। सपोर्ट VoLTE है, फिंगरप्रिंट सेंसर है और 3000 mAh की बैटरी है। दोस्तों, अब करते हैं मैन बॉक्स को ओपन। और ये हमारा बॉक्स हो चुका है ओपन और ये है हमारा मैन डिवाइस। इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या है। ये कुछ स्टिकर्स, ये सिम इजेक्टर, ये वारंटी कार्ड, क्विक स्टार्ट गाइड, ये कुछ डॉक्यूमेंट है और ये हमारा मोबाइल का बैक कवर जो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है, काफ़ी अच्छा है, जो मोबाइल को सेफ रखता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और ये हमारे बॉक्स के अंदर है एडेप्टर। ये 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट चार्जिंग देता है और काफ़ी फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करता है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है। रखते हैं इसको साइड में और देखते हैं। और ये है हमारा USB केबल टाइप A, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। इसको भी रखते हैं साइड में। और दोस्तों, ये है हमारा मैन डिवाइस। अब देखते हैं इसके कुछ फीचर्स। ये इधर स्टिकर लगा हुआ है, ये Honor ब्रांड मोबाइल का ब्रांड है ये। और यहाँ पर डुअल कैमरा है, फ्लैश है, फिंगरप्रिंट सेंसर है और इधर वॉल्यूम को हाई और लो करने में, और ये पावर ऑन ऑफ। और यहाँ पर माइक, स्पीकर और ये चार्जिंग पॉइंट। यहाँ पर ये ईयरफोन, ये माइक है यहाँ पर। और दोस्तों, हम करते हैं इसका सिम शटर ऑन ओपन। और यहाँ पर दोस्तों, आप एक साथ या तो 2 सिम कार्ड लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड और एक SD कार्ड लगा सकते हैं। इसको रखते हैं अंदर और करते हैं मैन डिवाइस को ऑन। ये देखो दोस्तों, हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है। Honor पावर्ड बाय एंड्रॉयड, काफ़ी अट्रैक्टिव मोबाइल है, काफ़ी अच्छा लुक है Honor का। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है मोबाइल फ़ोन, काफ़ी अट्रैक्टिव मोबाइल है और प्रीमियम है, वेट भी बहुत कम है, काफ़ी अच्छा मोबाइल है।
स्लिम सेट है, एकदम प्रीमियम अच्छी क्वालिटी का है। ये यहाँ पर देखो, ये फुल HD डिस्प्ले है नॉच वाली। और मैं इस मोबाइल की कुछ ये सेटिंग्स है ये कंप्लीट करता हूँ। और दोस्तों ये हमारे मोबाइल का सेटअप हो गया है कंप्लीट। ये देखो यहाँ पर ये नॉच वाली डिस्प्ले है, काफ़ी अट्रैक्टिव मोबाइल है। इस नॉच वाले डिस्प्ले के कारण मोबाइल काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये फुल HD डिस्प्ले है, ये देख सकते हो आप दोस्तों। मोबाइल काफ़ी अच्छा है, प्रीमियम है और लाइट वेट है, काफ़ी हल्की क्वालिटी का है, प्रीमियम एकदम लाइट वेट। और दोस्तों इसकी मैंने सभी जो सेटिंग्स है वो कंप्लीट कर ली है। दोस्तों यदि आपको ये है मोबाइल पसंद आया हो और आप इस मोबाइल को ख़रीदना चाहते हो तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां जाकर आप इस मोबाइल को ऑनलाइन ख़रीद सकते हो। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर बताएं। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और यदि चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो दोस्तों। और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। दोस्तों आप सभी का मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।